नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। बड़े भाई छोटे भाई सारी भाई बहन को नमस्ते। अपना ये है मिस्त्री। ओहो टायर अलायंस कंपनी का लगा हुआ है। हॉर्न देखिए कितने लगे हुए हैं ट्रैक्टर में। ऐसे ट्रैक्टर वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करके रखें, सब्सक्राइब कर लीजिए जाकर। अलायंस का टायर है 420/85 R28 R100 टॉप मॉडल है। ट्यूबलेस टायर है। इनके अंदर में टायर में ट्यूब नहीं है। तो बड़े भाई ऐसे देखिए ट्रैक्टर मॉडिफाई होता है यहाँ गिरन टायर सर्विस नमस्कार में। ट्रैक्टर का नाम है फार्म। देखिए फार्म ट्रैक्टर है 60। अभी हम लेके जाएंगे इन ट्रैक्टर को शेड में। डबल बैटरी, उधर भी बैटरी रखा हुआ है, इधर भी रखा हुआ है। देखिए पंप कितना बड़ा है। ट्रैक्टर है फार्म 7। अभी हम जा रहे हैं गोदाम में, ट्रैक्टर लगाएंगे। इधर को चंडीगढ़ जाता है सड़क, जलंधर से आता है, अमृतसर से आता है, चंडीगढ़ को ऐसे हाईवे जाता है, नेशनल हाईवे है सड़क। ऐसे हमारे ब्लॉग में बने रहिए, बढ़िया बढ़िया ट्रैक्टर दिखाते रहते हैं।
है, बहुत अच्छी बात है। गांव में स्कूल खुल गया है यहाँ पे। आप सभी को बच्चे लगवाना हो पढ़ाने के लिए तो आप यहाँ स्कूल में लगवा सकते हो। ऐसे ट्रैक्टर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार सभी भाई बहन को।